हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज ये वीडियो में हम डिस्कस करने वाला है वेंटिलेटर एलम के बारे में। तो वेंटिलेटर एलम दोनों टाइप का होता है, एक हो गया हाई प्रेशर एलम, एक हो गया लो प्रेशर एलम। तो हाई प्रेशर एलम क्यों आता है ना, हाई प्रेशर एलम आता है जब वेंटिलेटर का जो वेंटी सर्किट है और जो ट्यूब है उसके अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ जाएगा, तो उसी टाइम पे हाई प्रेशर एलम आएगा। तो हाई प्रेशर एलार्म का फर्स्ट रीज़न क्या होगा ना, इंक्रीज सिक्रेशन इन द एयरवे। मतलब अगर एयरवे में अगर कोई स्पाज्म होगा, व्हीजिंग होगा, एक्चुअली जब एयरवे का साइज डिक्रीज हो जाएगा तब हाई प्रेशर एलार्म आएगा। नेक्स्ट हो गया डिस्प्लेसमेंट ऑफ एंडोट्रैकियल ट्यूब। अगर किसी हालत में कोई डिस्प्लेसमेंट हो जाए एंडोट्रैकियल ट्यूब का, तो और कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए, किंक आ जाए, तो उसके उसी टाइम पे भी हाई प्रेशर एलम दिखाएगा। ठीक है, इसको छोड़ के अगर पेशेंट काप करेगा, अगर पेशेंट का गैग और पेशेंट अगर वेंटिलेटर से फाइट करेगा, मतलब बाइट करेगा ईटी ट्यूब को, तो उसी टाइम पे भी हाई प्रेशर एलम आएगा। नेक्स्ट हो गया लो प्रेशर एलम। लो प्रेशर एलम कब आएगा ना, जब कोई वेंटिलेटर से कोई डिस्कनेक्शन, कहाँ पे भी कोई सर्किट में कोई डिस्कनेक्शन हो जाएगा या तो कोई लीकेज होगा, तब लो प्रेशर एलम आएगा। इसी को छोड़ के अगर पेशेंट स्पॉन्टेनियस अगर मोड पे है और उस टाइम पे अगर पेशेंट ब्रीदिंग लेना छोड़ दिया, तो उसी टाइम पे भी लो प्रेशर एलम आ सकते हैं। तो इस इज़ ऑल अबाउट वेंटिलेटर एलम। तो थैंक यू एवरीवन।